तो हेलो भाई। तो आप लोगों का एक वीडियो में स्वागत है फिर से आपका न्यू ब्लॉग में भाई। तो भाई अपनी स्वराज के हम करेंगे लुक चेंज। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो भाई अपने चित्ते के लुक चेंज कराएंगे भाई। अंगला हम फट डरवाएंगे भाई, फाइबर वाली छतरी और साउंड बॉक्स डरवाएंगे भाई। क्या भाई क्या पेटी करवाए भाई, कमेंट करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। और मॉनिटर टायर डरवाएंगे इसके ये वाले। तो मेरा ट्रैक्टर भरा यार भाई बट्टे पर। तो भाई अपना चित्ता ट्रैक्टर भाई, 35 ऐसे ही।